भाई इस आदमी ने तो अपने घर को ही पक्षियों का बसेरा बना दिया। दरअसल ये आदमी इतना बड़ा पक्षी प्रेमी है कि पक्षियों को देखे बिना एक पल भी नहीं रह सकता। इसलिए आदमी अपने घर में ही हजारों पक्षियों के रहने के लिए घोंसला बनवाता है। उनके लिए छत में तरह तरह के झूले लगवाता है ताकि यह नन्हे नन्हे पक्षी झूले से लटक के दिन रात मस्ती कर सके। यहाँ तक कि आदमी पक्षियों के लिए रूम में ही एक आर्टिफिशियल झरना बनवा देता है ताकि सभी पक्षी झरने से पानी पीने के साथ साथ मस्ती से नहा सके। इसके अलावा आदमी पक्षियों के खाने पीने का भी पूरा ख्याल रखता है। उनके लिए मार्केट से तरह तरह के दाने और अनाज मंगवाता है ताकि कोई भी पक्षी भूखा न रह सके। पक्षियों का यह छोटा सा दुनिया आपको कैसा लगा? लाइक करके कमेंट में जरूर से